दोस्तों ये गाड़ी वाला जा रहा होता है, तभी ये दोनों हरामी चोर पीछे से आते हैं और रस्सी का बंडल चोरी कर लेते हैं और आते हैं तभी इसे बेचने आते हैं और इसे बेच देता है। तभी ये आदमी आता है और अपनी रस्सी बेचने आता है, तभी अपनी रस्सी गिनता है, तभी उसका एक बंडल कम था और कहता है माल तो पूरा था, अब कैसे कम हो गया। तभी ये कहता है लगता है किसी ने रास्ते में चोरी किया है, अभी हम लोग दोबारा जाते हैं और जैसे वो लोग चोरी करने आएंगे तभी मुझे बताना। तभी ये लोग दोबारा आते हैं और रस्सी लेकर जा रहे होते हैं, तभी ये दोनों आते हैं, तभी ये रस्सी चोरी कर लेता है और लाता है और इसे बेचने लगता है। दोस्तों खाटू श्याम जी के सच्चे भक्त चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तभी ये लोग आते हैं और कहते हैं तुम लोगों ने ही चोरी किया है और पिटाई कर देता है।